न्यूज 7 रे कफ सिरप स्लो पॉइजन कारनामार पर्दाफाश पर पश्चिम ओडिशा रे एक्शन को आसी जिला प्रशासन। बलांगीर गोटे पटे बंद पालन चलता बेले सेपटे बेआईन कफ सिरप कारबार उपर चलता पुलिस रेड। स्थानीय नृसिंहनाथ मंदिर निकट एक पान दुकान 25 बोतल कफ सिरप जबत करने सहित 3 जन को गिरफ्त कर पुलिस। न्यूज 7 स्टिंग ऑपरेशन रे कफ सिरप कारबार खुलासा होगा पर बर्तमान पर्यंत 11 जन को गिरफ्त करागलानी। गोटेपटे भारत बंद को नहीं बलांगीर हो हल्ला चलाई आंदोलनकारी गाड़ी मोटर सबको बंद करने को रास्ता उपर जगी बसी सेपटे बेआईन कफ सिरप बेपारी को टार्गेट करिथिला पुलिस। स्थानीय नृसिंहनाथ मंदिर निकट एक पान दुकान 25 बोतल कफ सिरप जबत करने सह दोकानी और 2 जन ग्राहक को बांधी बलांगीर टाउन थाना पुलिस। गिरफ होइतिबा दोकानी जन कहले समीर नारायण नायक से दीर्घ दिन धरी कफ सिरप बेपार करुवा बेले तार भाई पूर्व समान अभियोग में 2 थर जेल जाइतिबा जना पड़िछि। एबे नहीं बाकी थुई देथिला गुडा तले पहले किछि दिन तले पश्चिम ओडिशा रे व्यापक भाव बेआईन कफ सिरप बेपार चलुथुबा एवं युवपीढ़ी को निशा कबल में पकाई किभଳି कफ सिरप माध्यम स्लो पॉइजन दिया जाउछि तार स्टिंग ऑपरेशन देखाइतला न्यूज 7। घटना रे प्रतिक्रिया दे स्वास्थ्य मंत्री कहिथिले खूब शीघ्र कार्यानुष्ठान हेबो, आवश्यक पड़िले गिरफ्त कराजिबो। मंत्री को एभली निर्देश पर कफ सिरप बेपारी को धरिबा को तत्परता देखाइथिला जिला प्रशासन आउ पुलिस। ए पर्यंत बेआईन कफ सिरप कारोबार रे 3टी जिले में 11 जन गिरफ्त होई सारिलेनी। आगो को बलांगीर शहर को निशा कबल मुक्त करने दिगरे पुलिस कार्य करुवा कहिसेंती टाउन थाना आईआईसी। एसपी सार निर्देश क्रमे बर्तमान पूरा स्ट्रिक्टली सबुआड़े कफ सिरप को बर्तमान पूरा बंद कराई चारिआड़ धरिक कहीं भी जमी बंद कहीं भी खंडे भी बिकी न पारे से प्रकार आम चेष्टा भी चलू टाउन थाना एरिया रे। केवल बलांगीर कहीं संबलपुर और बरगड़ में व्यापक कफ सिरप बिक्री होता बारंबार अभियोग होउछि। संबलपुर पुलिस अनेक समय विभिन्न जगह चढ़ाऊ कर अभियुक्त मानक धरिबा सह व्यापक परिमाण में कफ सिरप जबत करिछि। तथापि एही प्रक्रिया को अधिक क्रियाशील करने को पड़ो ताहले जाई एही मारात्मक स्लो पॉइजन कबल युवपीढ़ी को रक्षा करा जाई परिबो। बलांगीर कैमरा पर्सन नूतन चिन्मय मिश्र रिपोर्ट न्यूज 7।